हेलो फ्रेंड्स, LG का सेट है, मॉडल नंबर 32LV530A। इसमें प्रॉब्लम क्या है देखिए, ये देखिए वोल्टेज फ्लक्चुएट कर रहे हैं। ऐसा अफसोस रहता क्योंकि वो जो LED सामने जो पायलट वाला LED है, देखिए जो स्टैंड बाय LED है वो ब्लिंकिंग कर रहा है। देखिए इसमें ये सप्लाई है, पावर सप्लाई है, ये मदरबोर्ड है। देखिए वो जो IC है LG 6841 IC है, कॉमन IC है। मैक्सिमम सेट में IC ख़राब होता है। ये जो IC है, यहाँ पे क्या प्रॉब्लम है देखिए। ये देखिए 3.3 वोल्ट बराबर है जो हमारा फ्लैश का सप्लाई है। ये देखिए 1 पॉइंट, ये देखिए यहाँ पे देखिए पावर से आ रहा है, 3.3 वोल्ट पावर से आ रहा है, स्टेबल है। ये देखिए जो 16 वोल्ट है वो फ्लक्चुएट कर रहा है। जो हमारा 12 वोल्ट है वो भी फ्लक्चुएट कर रहा है। और यहाँ पे देखिए ये हमारा PS1 का ट्रांजिस्टर है। यहाँ पे 3.3 वोल्ट आने का बात था, 3.3 वोल्ट नहीं आ रहा है। इसको जो सोर्स है देखिए, सोर्स में 3.3 वोल्ट आ रहा है। इसको जो गेट है, गेट में वोल्टेज फ्लक्चुएट कर रहा है। तो ये गेट मीन्स क्या है, इसको एनाबल करने के लिए जो वोल्टेज है वो ये वोल्टेज है। ये वोल्टेज फ्लक्चुएट कर रहा है। तो हम क्या करेंगे, हम शॉर्टकट में कर देंगे। लाइव देखिए शॉर्टकट में कर देंगे। ये जो एनाबल वोल्टेज है, देखिए ये देखिए पावर दे रहा है। देखिए 1 ब्लिंक 2 ब्लिंक ऑन हो गया। देखिए ऑन हो गया। देखिए अभी वोल्टेज देखिए, देखिए यहाँ पे 3.3 वोल्ट आ गया। देखिए 2.8 हो गया। यहाँ पे 1.7 आ गया। ये 1.8 है, रैम का सप्लाई है। और यहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा 3.3 देखिए HDMI ধরেছি 1 না 2 যাও যেন একটা আসুন না নো সিগন্যাল